الفاتحة إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي قال في شان حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يبدع الافلاك والاراضين والصلاه والسلام على من كان نبي وادم بين الماء والطين وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. سوچتا ہوں کیا کہوں میں، کیا نظر آنے لگا، سوچتا ہوں کیا کہوں میں، کیا نظر آنے لگا، وہ ریاض برزخ کبری نظر آنے لگا، وہ ریاض برزخ کبری نظر آنے لگا، پھوٹتے ہی ان کے ہونٹوں پر تبسم کی کرن، پھوٹتے ہی ان کے ہونٹوں پر تبسم کی کرن، غیرت خورشید ہر ذرہ نظر آنے لگا، غیرت خورشید ہر ذرہ نظر آنے لگا، نور و بشرہ مل گئے، نور و بشرہ مل گئے اور بن گیا نوری بشر، نور و بشرہ مل گئے اور بن گیا نوری بشر، رہ کے پردے میں وہ بے پردہ نظر آنے لگا، رہ کے پردے میں وہ بے پردہ نظر آنے لگا، آنکھ جب تک بند تھی ایک آدمی سمجھا تجھے، آنکھ جب تک بند تھی ایک آدمی سمجھا تجھے، اور جب واہ ہو گئی کیا کیا نظر آنے لگا، اور جب واہ ہو گئی کیا کیا نظر آنے لگا، جا کے موسیٰ سے بھی کہہ دو وہ بھی آ کے دیکھ لیں، جا کے موسیٰ سے بھی کہہ دو وہ بھی آ کے دیکھ لیں، اس کے رخ پر میم کا پردہ نظر آنے لگا، اس کے رخ پر میم کا پردہ نظر آنے لگا، تو فنا فی الحق ہوا پھر کیا ہوا میں کیا کہوں، تو فنا فی الحق ہوا پھر کیا ہوا میں کیا کہوں، قطرہ دریا میں گیا دریا نظر آنے لگا، قطرہ دریا میں گیا دریا نظر آنے لگا، اگر خاموش رہوں میں تو تو ہی سب کچھ ہے، جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود، بارگاہ رسالت و آل رسالت میں درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. اللہ
सलात पेश फरमाएं सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैहि या रसूलल्लाह। एक बार और हदीस दुरूद शरीफ पेश फरमाएं अल्लाहु सल्लि अला रसूलिना मुहम्मद व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा बहक व अकर व बिन सल्लम। यकीनन आ गया तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से नूर और रोशन किताब। मैंने कुरान करीम की जिस आयत करीमा को सरनामे बयान करार दिया है उसमें एक रोशन किताब के आने की बात की जा रही है, मगर सिर्फ किताब ही नहीं, उसी किताब के साथ एक और चीज भी आ रही है जिसको नूर कहा जा रहा है। लफ्ज़े नूर किस कदर रोशन, जो रोशन ना हो वो नूर कैसे? नूर रोशन ही नहीं होता, रोशन भी करता। रोशनी का ये आलम क्या जाहिर बेजाते ही वल मुजहिर लगाई रही, खुद भी जाहिर दूसरों को भी जाहिर करते। रोशनी का ये आलम और इबहाम व इजमाल का ये आलम कि सिफत है मौसूफ का पता नहीं। नूर एक सिफत है, तो कोई होगा जिसकी ये सिफत हो, अब उसकी जात को तलाश करो कि वो कौन सा नूर आया जिसने रोशन किताब को समझाया। देखिए एक बात आप समझ लो कि किताब कितनी ही रोशन क्यों ना हो, कितनी ही वाज़ह क्यों ना हो, कितनी ही साफ क्यों ना हो, मगर उस किताब को देखने के लिए बहरहाल नूर की जरूरत। देखने के लिए नूर चाहिए, समझने के लिए भी नूर चाहिए। देखने के लिए नूरे बसर तो समझने के लिए नूरे इल्म। कोई भी किताब हो, मैं एक आम किताब की बात कर रहा हूं, बगैर नूर के ना समझा जा सकता और बगैर नूर के न देखा जा सकता। बेहतरीन वाज़ह रोशन किताब में लाऊं और किसी तारीक मकान में रख दूं जहां कोई उजाला ना हो, जहां कोई रोशनी ना हो, फ्यूज हो चुके हो सारे बल्ब। मालूम यह हुआ कि किताब भी वही काम आती है जहां के बल्ब रोशन हो। उस घर में किताब भी बेकार है कि बल्ब हो और तारीकी हो। जहां के सारे बल्ब रोशन होंगे वही किताब भी काम देगी। तो अगर हम एक तारीख कमरे के अंदर किताब रख दें तो किताब के मजामीन आप क्या देखेंगे, असली किताब भी नजर नहीं आएगी। हालांकि ये सारे नूर वो है जो हम खुद जलाते हैं। तो जब एक किताब को समझने के लिए देखने के लिए अपने जलाए हुए नूर की जरूरत, किताब भी जब हमारी होगी तो नूर भी हमारा ही होगा ना। जब किताब हमारी होगी तो हम उसको समझने के लिए नूर भी अपना ही जलाएंगे, मगर अगर वो किताब खुदा की होगी तो उसको समझाने के लिए नूर भी खुदा ही बैठेगा। आप सोचते जाएं और समझते चले जाएं, मालूम हुआ कि तन्हा किताब जब हमारे काम नहीं आती, तनहा किताब हमारे चिरागों की मोहताज होती है, चिरागों की रोशनी की, तो ज्यादा हयात पर तुम कुरान को लेकर चलो और नूरे मुस्तफा साथ ना हो तो कभी तुम उस किताब से कोई फायदा हासिल नहीं कर सकते। इसलिए कि किताब को तो लेके चले मगर नूर को छोड़ दिया। इसीलिए मैं कहता हूं कि किताब हिदायत के लिए काफी नहीं है। मुझे बताओ पहले किताब आई कि नबी आया? पहले किताब आई कि नबी आया? सिखाने वाला पहले आता है, किताब बाद में आती है। इसीलिए इस दुनिया की भी इब्तिदा नबी से की गई, किताब से नहीं की गई। पहले नबी,
मुअल्लिम पहने हो ताकि किताब को एक ऐसा वक्त ना मिले कि वो रहे मुअल्लिम ना रहे। ऐसा वक्त नहीं मिलना चाहिए, ऐसी सात नहीं मिलनी चाहिए, ऐसी घड़ी नहीं मिलनी चाहिए कि किताब रहे और मुअल्लिम ना रहे। तो ये खुदाई एहतमाम है कि हम किताब को बगैर मुअल्लिम नहीं छोड़ेंगे। सोचो और करो, हजरत आदम से लेकर हजरत खातम तक ये एहतमाम चलता रहा कि ऐसा ना हो कि किताब और मुअल्लिम ना हो। और कभी अगर ऐसा इत्तेफाक हुआ कि किताब रही और मुअल्लिम ना रहा तो किताब मुहर्रक हो गई, किताब में इजाफे हो गए, किताब का चेहरा बिगड़ गया, जिसे किताब के उसूल मिट गए। तो किताब को बाकी रखना है तो मुअल्लिम का साथ जरूरी है, किताब को बाकी रखना है तो ऐसा ना हो किताब को बिगाड़ने के लिए न जाने कैसे कैसी स्कीमें बनाई जाएंगी, किताब के अंदर अपने मतालिक दाखिल किए जाएंगे। तो अब जरूरी है कि ऐसे मुअल्लिम किताब के साथ रहें जो सिर्फ किताब ही को समझाते रहें और समझे ये खुदा की किताब है तो खुदाई मकसद हमसे समझो। किताब खुदा की और मकसद तेरा, किताब खुदा की और मकसद तेरा नहीं। जब खुदा की किताब है तो खुदाई मकसद ही जाहिर होगा। खुदाई मकसद समझना चाहोगे तो वो खुदाई मुअल्लिमीन जिसको खुदा खुद मुअल्लिम बना करके भेजे। अब आप सोचने, इसीलिए मैं कहता हूं दोस्तों, किताब हिदायत के लिए काफी नहीं। अरबी एक सीधी सी बात है, तनहा किताब से तुम हिदायत लेके देखो। एक मरतबा तजर्बा कर लो कि मुअल्लिम से हट करके, उनकी हिदायत से हट करके, लो मैं कुरान देता हूं। अगर सिर्फ किताब से हिदायत हो जाती तो नबी की जरूरत नहीं थी, किताब उतार दी जाती, चाहे काबा की मुकद्दस चोटियों पे लाके रख दी जाती, छत पर लाके रख दी जाती और इशारा आवाज हो जाती है लोगों किताब आ गई, जानते फिर क्या होता। कुछ लोगों ने यही ख्वाहिश जाहिर की थी कि हमारे घर में किताब क्यों नहीं आ गई, यही ख्वाहिश जाहिर की थी कि अल्लाह की किताब अगर हमारे घर में आ जाती तो क्या। देखो ये बात सही है, खुदा कादिर है, वो हर घर में किताब उतार सकता है, मगर सुनो कुदरत और है, कानून और। खुदा सब कुछ कर सकता है, खुदा चाहे तो बगैर वसीले हिदायत दे दे, खुदा चाहे तो बगैर वसीले मगफरत दे दे, खुदा चाहे तो बगैर वसीले तुम्हें इस धरती पर भेज दे, ये तो है कुदरत। मगर कानून यही है कि बगैर वसीले नहीं देगा, बगैर वसीला नहीं देगा, ये कानून की बात है। हिदायत उसी की है मगर उसके महबूबों की चौखट पर तुम्हें दरवीजा करी करनी पड़ेगी, दामन फैलाना पड़ेगा, आवाज लगानी पड़ेगी। मगर दोस्तों अगर ऐसा न होता, खुदा ना ख्वास्ता ऐसा न होता और किताब हर घर में दाखिल कर दी जाती तो जानते हो क्या होता, क्या होता, जिसको देखो नेस्ट पैगंबर वले चिंदर बगल दार किताब, जिसको देखो एक किताब बगल में दबा के निकलता और उसके बाद ऐसी ऐसी तशरीहें करता अपनी मर्जी, इसलिए कि किताब खुदा की है और मर्जी अपनी है, किताब खुदा की है इल्म अपना है, किताब खुदा की है ख्वाहिशात अपनी है, किताब खुदा की है आरजुएं अपनी है। तो हर शख्स अपनी आरजू अपने इल्म अपनी ख्वाहिश अपनी मालूमात के मुताबिक वजाहत करता। एक मिसाल अर्ज कर दूं, अकीमुस्सलात नमाज कायम करो, एक आयत मिलती सभी को मिलती ना, जब हर घर में वो कुरान उतरता तो सभी को वो आयत मिलती अकीमुस्सलात नमाज कायम करो, फौरन उठते लोग, लाओ लोगत देखा जाए ये सलात के माना क्या है, उठा दिया लिसानुल अरब और देख रहे हैं सलात के माना, तो उसमें लिखा हुआ था तलबे रहमत, रहमत की दुआ, दुआए रहमत का, बस समझ में आ गया अकीमुस्सलात, सिर्फ दुआ कर लिया करो नमाज अदा हो रही, सिर्फ दुआ कर लिया करो। और फिर उसने दूसरा शख्स उठा, उसने उलट दी कामूस और कहा सलात के माना क्या, माना तो लोगत ही से तो निकालेगा, अब सलात के माना क्या, तो सलात के माना है बांस में तेल लगा के सीधा करना, बांस में तेल लगा के सीधा करना का बस मिल गया मतलब, अकीमुस्सलात बांस में तेल लगा के सीधा किया करो।
के माना था सलात के माना कमर पे हाथ रख के घूमना। का बहुत अच्छा माना मिल गया है, अकीमुस सलात, कमर पे हाथ रख के काजा करो, घूमा करो, रक्स किया करो। और कुछ लोग पासे कि साहब सलात के माना कुछ अरकाने मखसूसा अदा करना है, तो वो बेचारे निकलते कहते सलात के माना रुकू करो, सजदा करो, बैठो, जो अरकाने मखसूसा आप नमाज के नाम पर अदा करते हैं वो ये कहते चलते। तो लफ्ज एक सलात है, हर निकलने वाला अलग अलग बोली लेके निकल रहा है। गौर करो, जब नबी ने इतना समझाया और समझा के छोड़ नहीं दिया, 124,000 सहाबा भी दिया समझाने के लिए, अपने घर वालों को भी हवाले कर दिया समझाने के लिए, और सब समझाते रहे, शहीद हो गए मगर समझाते रहे, कुर्बान हो गए मगर समझाते रहे। इतना समझाने पर तो 73 फिरके हुए, अगर कुछ ना समझाते तो क्या होता। अल्लाहुम्म सल्ले अला सय्यिदा मुहम्मद वाला रशीदा मुहम्मद कमा भी बहुत अर्दा भी उनको सल्ले आला। तो किताब को तन्हा नहीं छोड़ा जा सकता, किताब को तन्हा नहीं छोड़ा जा सकता, इसलिए रब तबारक व ताला ने बड़ा अच्छा हिसाब लगा दिया। क्या कहा? आमिनू कमा आमनन नास। ईमान का कुछ लोग दावा कर रहे थे, आमन्ना बिल्लाह व बिल यौमिल आखिर, हम मान गए खुदा को, हम मान गए कयामत के दिन को। तुमसे कहा एक दावा करने वालों ठहरो, आमिनू कमा आमनन नास, वैसा मानो जैसा लोग मान गए। लोगों से मुराद मुख्तसर सहाबे किराम, जैसा सहाबा मान गए वैसा मानो। जिन्होंने दावा किया था ना, ये वो थे जो कहते थे कि हम खुदा को भी मान गए आखिरत को भी मान गए। अब उनसे कहा जा रहा नहीं, इस तरह से दावा करने से फायदा नहीं, वैसा मानो जैसा सहाबा मान गए, ऐसा मानो जैसा सहाबा मान गए। अच्छा एक बात बताओ, इन कहने वालों में और सहाबा के अंदाज में क्या फर्क? ये जो कह रहे हैं कि हम मान गए, उनसे कहा जा रहा ऐसा मानो जो जैसा सहाबा माने, इसका मतलब यह है कि कुछ चीज है इनके पास, सहाबा के पास कुछ चीज है जो इनमें नहीं है। जब ये तो कहा जा रहा कोई चीज है जो इनमें नहीं है, इसीलिए तो कहा गया क्या ऐसा मानो जैसा ये मान गए। अच्छा एक बात बताओ, वो कौन सी चीज है? तो मैं बताता हूं, अरबी लिबास दोनों के पास, शक्ल और सूरत दोनों की अकसाम, नमाज दोनों पढ़ रहे हैं, हुजूर के सामने कलमे का इकरार दोनों ने किया, सरकार की इख्तिदा दोनों कर रहे हैं, माले गनीमत में हिस्सा दोनों पा रहे हैं, अब वो कौन सी चीज है जो इनमें है इनमें नहीं? जब सारा मामला मालूम हुआ कि जिस चीज का ताल्लुक देखने से है वो दोनों जगह, जिस चीज का ताल्लुक सुनने से है वो दोनों जगह है, मगर एक चीज ऐसी है जो ना देखी जा सकती है ना सुनी जा सकती है, वो सहाबा में है इनमें नहीं है। वो कौन सी चीज है? वो मोहब्बत रसालत है, वो इश्क मुस्तफा है। तो ए ईमान का दावा करने वालों, जुबान को आवाज लगाने से पहले दिल को रसूल की मोहब्बत का मदीना बना लो। सहाबा में ये है तुम में ये नहीं है, तो इन जैसा ईमान ले लो। एक बात बताओ, कितना आसान हो गया, कितना आसान होगा कि जैसा लोगों ने माना वैसा मान लो, जैसा ईमान। तो देखो ये नहीं कहा कि आमिनू कमा फिल कुरान, ईमान लाओ जैसा कुरान में, नहीं नहीं, ईमान लाओ जैसा लोग मान गए। कुरान की बारगाह में नहीं ले गए और लोगों के पीछे चला रहे। बहुत आसान है दोस्त, मैंने बताया कि अगर कुरान की बारगाह में बुलाया जाता तो उससे हर एक ईमान नहीं हासिल कर सकता। युदिल्लु बिही कसीरन वयहदी बिही कसीरन,
लिहाजा कुरान की बारगाह में नहीं बुलाया गया, कहा जैसा लोग माने वैसा। बहुत आसान तरीका, किसी के पीछे लगा देना बहुत आसान है, और इस्लाम भी इतना आसान जाबता देता है, आलिम भी अमल कर सके जाहिल भी, पढ़ा लिखा भी बेपढ़ा भी, जिसके पास कोई लियाकत ना हो उसके लिए भी उसका आसान। मिसाल के तौर पर यहां से अगर आप मुझसे पूछें कि पीर नूरानी मियां साहब का मकान गोल्डन में किधर है, तो मैं आपको यहीं से समझाना शुरू कर दूं। आपके अक्ल पर भरोसा करो और भरोसा करो और कहो कि भाई यहां से इधर सीधे जाइए, फिर दाहिने मुड़ जाइएगा, फिर आगे चल के बाएं मुड़ जाइएगा, तो फिर फला रास्ता आपको मिलेगा, तो उससे यूं चलेंगे और यूं गोल्डन पहुंचेंगे, और वहां ये दाएं ये बाएं ये दाया वो बाया वो स्टेट सब समझा दिया। मगर आपका जब आपकी अक्ल पर भरोसा मैंने किया था, नतीजा ये निकला जब आप चले तो जहां दाहिना मुड़ना था बाएं मुड़ गए, या आप नहीं मुड़े किसी ने मुड़ा दिया, मुड़ गए आप किसी तौर पर भी, तो बापू को तलाश करते रहे बापू के घर नहीं पहुंचे। मैंने आप पर भरोसा किया तो ये नतीजा कि नेल्सन से निकलना आपके लिए मुश्किल हो गया। अगर मैं ऐसा कहता कि देखो तुम जाना चाहते हो तो वो देखो वो एक साहब जा रहे हैं और बापू के मकान ही पे जा रहे हैं और वो खूब जानते हैं, बस उन्हीं को फॉलो करो, आमिनु कमा अमन अन्नास, बस मान जाओ जैसा अगले ने मान लिया, चलो पीछे जैसा अगला चल रहा चलो। अब जब चले जनाब, एक दूसरे साहब आए, उन्होंने कहा मुझे भी बापू के यहां जाना, कहा तू इसके पीछे चल, तू इसके इस दूसरे के पीछे चल। तो उन्होंने कहा भाई ये तो दूसरा खुद भी नहीं जानता, इसके पीछे आप मुझे चला रहे, कहा जानता तो नहीं है मगर एक जानने वाले के पीछे जा रहा, एक जानने वाले के पीछे जा रहा, तू इसके पीछे चल। और हर चलने वाले को मेरी एक नसीहत है कि नजर हटने ना पाए कदम रुकने ना पाए, नजर हटने ना पाए अगले से और कदम रुकने ना पाए, नजर का जमाना अकीदा है और कदम का चलाना अमल है, नजर हटने ना पाए कदम रुकने ना पाए। और तीसरा आया तो दूसरे के पीछे लगा दिया, चौथा आया तो तीसरे के पीछे लगा दिया, पांचवा आया तो चौथे के पीछे लगा दिया, यहां से वहां तक, पहले पहला पहुंचा फिर दूसरा पहुंचा फिर तीसरा पहुंचा फिर चौथा पहुंचा, सब पहुंचते चले गए। मगर दोस्तों अगर इसी लाइन में कोई ऐसा खड़ा हुआ, कोई ऐसा सरफिरा कि हम अगले को नहीं देखते, अगले पे भरोसा नहीं है, अगले पर एतमाद नहीं है, अगले से शक में है पता नहीं किधर ले जाए, और मुंह मोड़ दे तो क्या होगा, वो भी जाएगा और उसके जो पीछे है वो भी जाएंगे, वो भी जाएंगे। इसीलिए जब किसी के पीछे चलो तो इतना जरूर देख लो कि उसकी नजर अगले पर है कि नहीं। वरना ऐसा ना हो कि वो भी रह जाए तुम भी रह जाओ। जरा साहब ख्याल करो, ये आमिनु कमा अमन अन्नास, तनहा किताब को नहीं छोड़ा, और जिसको नूर कहा जाता है, मैं ज्यादा तफसीलात में ले जाकर आपका वक्त ज्यादा नहीं सर्फ करना चाहता, बस यूं समझो वो नूर है ज़ाते गिरामी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वाकई दोस्तों वो नूर है, नूरे हिस्सी भी हैं, नूरे हिस्सी भी हैं, नूरे अकली भी हैं, नूरे अदल भी हैं, नूरे हया भी हैं। हर खूबी को उसके जिद के मुकाबले में नूर कहा जाता है। इल्म नूर है, जहालत तारीकी है, हया नूर है, बेहयाई तारीकी है, अदल नूर है, बेइंसाफी तारीकी है। तो इस तरह से अच्छी तरह समझो तो सरकार हर चीज का नूर है, और सिर्फ इल्मी नूर नहीं, सिर्फ रूहानी नूर नहीं, नूरे हिस्सी भी है, ऐसे नूर कि जहां हो। मगर एक बात है कि हर नूर को देखने के लिए खास खास लताफतों की जरूरत है, खास खास लताफतों की जरूरत है। मैं इसलिए इशारा करूं कहीं तुम ये ना कह दो कि एक तरफ तुम अल्लाह के रसूल को नूर कहते हो और फिर ये भी कहते हो कि अल्लाह के रसूल की नूरानियत सारे कायनात को मुहित है, तो जब वो नूर सारी कायनात में फैला हुआ है तो यहां अंधेरा क्यों। हालांकि अगर जरा सा करवट लेंगे तो न जाने क्या फिर कह दो, अल्लाह नूर समावात वल अर्द, अल्लाह जमीनों का भी नूर है और आसमानों का नूर है, तो जब सारी कायनात का नूर है तो अंधेरा क्यों।
मालूम है हर नूर के इदराक की अलग सलाहियत चाहिए, वरना मैं आपको बताऊं हर इंसान के पास कम से कम दो फरिश्ते तो सभी जानते हैं, दो फरिश्ते रहते हैं, वैसे हर इंसान के पास 6 फरिश्ते हर वक्त, बल्कि 60 फरिश्ते हर वक्त, मगर दो ही मान लो। तो जितने यहां इंसान आए हैं हर एक के कांधे पे दो, तो कितने हो गए होंगे? अपने मजमे को दुगना कर दो, और वो सब नूरी फरिश्ते हैं कि नहीं? सब नूर है कि नहीं? फिर अंधेरा क्यों है? अरे उन नूर के इदराक के लिए जो लताफत चाहिए, जिसको वो लताफत मिल जाती है उसके लिए कभी अंधेरा होता ही नहीं। अंधेरा तो हम अंधों के लिए है, सोने वाला दिन के उजाले में भी सोता है तो आंख के सामने अंधेरा है। तो इस चीज को अच्छी तरह समझो, तो सरकार नूर है, और फिर सरकार जब वफात पाते हैं हमारी निगाहों से रूपोश होते हैं, तो बोलो क्या वो किताब को तनहा छोड़ देंगे? नहीं, इंतजाम जरूरी है, मकसद हिदायत बड़ा अहम मकसद है। इस मकसद को हासिल करने के लिए नबी ने कैसी जहमतें उठाई है, इनकी राह में कांटे बिछाए गए, पत्थरों की बारिश की गई, कैसी कैसी मुसीबतें सरकार ने उठाई है, सरकार को कैसे कैसे मुश्किलात से गुजरना पड़ा है। तो जिस मकसद को हासिल करने के लिए नबी दर्रे को हमें महसूर हो जाए, नबी को अपने वतने अजीज को छोड़ना पड़ जाए, नबी को तकालीफ और शदायत के मराहिल से गुजरना पड़ जाए, उस मकसद अजीज को नबी छोड़ने वाले नहीं कि उसका इंतजाम न करें, उसका इंतजाम न करें। तो नबी करीम ने बड़ा जोरदार इंतजाम किया, बहुत जोरदार इंतजाम किया, अपनी ही नूर के कुछ अनवार को बिखेर दिया, अपने ही नूर के कुछ अनवार को बिखेर दिया। दुनिया ने किसी को सहाबा के नाम से जाना और किसी को अहले बैत के नाम से जाना, और नबी ने दोनों का तारुफ बड़े अनमुनासिब अंदाज से कराया। अस्हाबी कन्नुजूम बेयहिम यक्तदैतुम यहतदैतुम, मेरे तमाम सहाबा सितारों की तरह हैं, जिनकी भी पैरवी करोगे हिदायत पाओगे। देखो पैरवी किसी एक ही की जा सकती, मोहब्बत तो सबसे करना है मगर पैरवी तो किसी एक ही की हो सकती है, इत्तबा तो किसी एक ही का हो सकता है, मगर रसूल मुतमईन कर रहे हैं किसी भी एक की इत्तबा करो, तुम सिराते मुस्तकीम पर हो, तुम हिदायत याफ्ता हो, तुम गुमराह नहीं हो। पता चला गया कि देखो तुम नहीं समझ रहे हो, ये मरकज़े रिसालत है, उसके सामने ये दायरे सहाबा खींचा हुआ है, ये दायरा सहाबा। देखो एक बात अच्छी तरह समझो, कोई भी दायरा खींचो बीच में एक मरकज पहले बनाना होगा, मरकज ना बनेगा तो दायरा भी नहीं बनेगा, मरकज बना के दायरा आप बनाएंगे ये और बात है कि मरकज नजर ना आए मगर दायरे का वजूद बताएगा कि मरकज मौजूद है, अगर मरकज नहीं तो दायरा कैसे? जरा सा आप ख्याल करते चले, तो दायरे का वजूद तैयार और मरकज, और मरकज तक जो पहुंचा दे रास्ता वही तो सिराते मुस्तकीम है। अब देखो दायरे पे जितने नुक्ते हैं कहीं से लकीर खींचो मरकज पर तो सिराते मुस्तकीम ही बनता, कहीं से भी लकीर खींचो तो यही मकसद आई तुम्हें, मकसद आई तुम जिसके साथ चलोगे पहुंचाओगे। और ताबईन को सहाबा को ताबईन के दायरे ने घेर लिया है, और ताबईन को तबाए ताबईन के दायरे ने घेर लिया है, और उनको सालेहीन और इम्मे मुस्तहदीन के दायरे ने घेर रखा है। इतने दायरे हैं, मालूम हुआ कि रसूल तक जाने के लिए कितने दायरों को क्रॉस करना पड़ेगा, कितने दायरों को। अब अगर कोई डायरेक्ट जाना चाहे तो मुझे बताए इतने दायरों को छोड़ के रास्ता कैसे मिल गया? तो देखो, और उसके बाद और अपनी अहले बैत को भी समझाया, इसलिए कि 124,000 सहाबे किराम, याद रखो इंसानों की बस्ती में अंबिया और मुरसलीन के बाद सबसे ज्यादा फजीलत वाले कौन है? सहाबा। असहाबे किराम सबसे ज्यादा फजीलत वाले हैं अंबिया और मुरसलीन के बाद, सबसे ज्यादा अफजल कौन? आप ख्याल करते चले जाओ, और इन सहाबा में सबसे ज्यादा फजीलत वाले कौन? असहाबे बैअते रिज़वान, वो कितने थे? 1400। और उनमें सबसे ज्यादा अफजल कौन?
नबूद में शरीक होने वाले वो कितने थे? 1000। और उनमें सबसे अफजल कौन? गज़वे बद्र में शरीक होने वाले वो कितने थे? 313। और इन 313 में सबसे अफजल वो 40 जिसके आखिरी उम्र है फारूक। और इन 40 में सबसे अफजल खुलफाए राशिदी। और खुलफाए राशिदी में जो फजीलत की तरतीब बताई गई है वो तरतीब खिलाफत के तमाम। एक बात मैं आपको बता दूं, फजीलत का लफ्ज जो है ये बहुत ही जाना पहचाना लफ्ज है और हम बहुत बोलते हैं ये फजीलत वाले हैं, वो फजीलत, ये अफजल, वो अफजल, ये फजूल बोलते रहते हैं। मगर इस नजाकत को समझ जहन में रखिएगा कि देखो मुख्तलिफ हैसियतें अलग होती हैं। एक तो जुज़वी फजीलत होती है और एक मजमूई फजीलत होती है। दोनों को अपने जहन में आप रखें, मगर मैं अल्फाज ही क्यों ना बदल दूं ताकि बात और वाज़े हो जाए। एक चीज है फजीलत और एक चीज है अजमत और एक चीज है करामत और एक चीज है शराफत। अल्फाज हम हर जगह एक दूसरे के लिए बोल देते हैं मगर हकीकत के लिहाज से हर लफ्ज अलग अलग माना रखता है। फजीलत कैसे हासिल होती है? इल्म और अमल से फजीलत हासिल होती है। फजीलत हासिल होती है इल्म और अमल से और अजमत हासिल होती है निस्बत से। अजमत हासिल होती है किसी अजीम की निस्बत से और करामत हासिल होती है खुदा के हुक्म से, अल्लाह की करम नवाजी से। ये करामत हासिल होती है और शराफत हासिल होती है नसब से। शराफत हासिल होती है नसब से। तो हो सकता है कि इल्म और अमल के लिहाज से कोई फजीलत रखता हो मगर शराफत वाली बात जो आती है उसका ताल्लुक नसब है। तो याद रखो ये नसब नसबी जो चीज है ये कसबी नहीं होती। आप अपनी मर्जी से किसी बाप के बेटे नहीं बन सकते। ये तो खुदा की अता, उसकी नवाजिश है, उसकी इनायत है। अरे शराफत नसबी के लिहाज से अगर देखो, शराफत नसबी के लिहाज से अगर देखो तो कुछ ताज्जुब की बात नहीं है कि मौलाए कायनात भी अपने बेटे को रश्क की नजर से देखे। इसलिए कि मौलाए कायनात के पास न हुसैन की माँ की तरह माँ है, न हुसैन के बाप की तरह बाप है, न हुसैन के नाना की तरह नाना है, न हुसैन की नानी की तरह नानी। तो इस चीज को आप समझते चले जाए। जब हम फजीलत की बात करते हैं कि ये फलां पे फजीलत, तो वहां मुराद है कि वो कसरत सवाब मजमूई हैसियत से रब तबारक व ताला की उन पर नवाजिश है, वो अफजल है इल्म और अमल के लिहाज से। और जब ये कहते हैं, अगर हम ये कहें कि अफजल सहाबा, तो मतलब ये सहाबा में वो शख्सियत जो इल्म और अमल के लिहाज से मुमताज हो। और जब हम ये कहें कि अशरफ सहाबा, अशरफ उन्ना, तो मुराद ये है कि वो जिसको शराफत नसबी मुमताज हो। तो इस चीज को आपने समझा। तो सरकार ने सभी को समझाया, सहाबा को मजमूई हैसियत से समझा करके ये भी बताया, मा आना अलैहि व असहाबी, जो मेरी रविश पर और मेरे सहाबा की रविश पर है वही अहले सुन्नत वल जमात है। सरकार ने ये भी कहा, अच्छी तरह अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन, तुम पर मेरी भी सुन्नत लाजिम है, खुलफाए राशिदीन की भी सुन्नत लाजिम है। और अलग अलग हर एक के दर्जात भी बयान किया। इतना वक्त नहीं है कि मैं दूसरे सहाबी किराम के ताल्लुक से तफसीली बयान करूं, बस इतनी बात कह दूं कि जिनके पांव का है ये पाया, जिनके पांव का है ये पाया, आबे दहन मौला ने लगाया, आबे दहन मौला ने लगाया, वो महबूब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो महबूब रसूल अकरम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैबत ईमा का ये असर है, जलजला अफगन नामे उमर है। हैबत ईमा का ये असर है, जलजला अफगन नामे उमर है। आज भी गर्दने बातिल है खम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दौलत ईमा से जो धनी है, दौलत ईमा से जो धनी है, सैयदना उस्मान गनी है। नूर के दो दरिया के संगम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह से एक एक की खसूसियात को भी सरकार रिसालत ने अपने कलाम बलागत निजाम से जाहिर किया और फिर अहले बैत की जो जिम्मेदारी बढ़ाई। इन्नी तौरिक फीक मुस्तकलाई किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती मा इन तमस्तक तुम बेहमा इन तदिल्लु बादी وَإِنَّهُمَا لَنْ يَفْتَرِقَ حَتَّى يَرَدَ عَلَيَّ الْحَوْضِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ। क्या ये तो एक मजमूई बात है ना, एक मजमूई बात। और मजमूई बात ये भी कही सरकार ने कि मसलु अहलैति कमसलि सफीनति नूह मन रकबहा नजा वमन तखल्लफ अनहा गर्क। जरा सा देखो मेरे अहले बैत की मिसाल हजरत नूह की कश्ती की तरह, जो बैठा नजात पा गया और जो हटा निकला वो गर्क हो गया। देखिए ये तो मजमूई तारीफ, अहले बैत का हर फर्द उसका मिसाल है। और उसके बाद फिर आप लोग भी सोचेंगे कि हर फर्द की इतनी तारीफ, अब खुसूसी तौर पर सरकार अरबी मुतवज्जे हो रहे हैं एक एक को अलग अलग करके। ये मत समझो कि मैं जिसकी तारीफ कर रहा हूँ वो तारीफ के लायक नहीं है, मैं जिसको हादी बना रहा हूँ वो हादी के लायक नहीं है। अच्छी तरह सुनो, हजरत अली को खिताब किया, या अली अंत सैयदुल अरब, ए अली तू अरब का सरदार है। हजरत फातिमा के लिए निसाई आलमीन सारे आलमीन की औरत की सरदार, हजरत हसनैन के का सैयद शबाब अहलिल जन्ना जन्नती जवानों के सरदार। और अपने लिए क्या कहना, सैयद उलुदे आदम मारे औलादे आदम का सरदार। मालूम हुआ कि इनके घर में सरदारी ही पैदा होती है। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयद मुगला मुहम्मद व अला सैयद मुगला मुहम्मद तमाम हिब्बो अतर व बिन सल्ली अला। अब इससे मालूम हुआ सरकार ने तो सरदार बना दिया, उम्मत का सरदार बना दिया, जवानों का सरदार बना दिया, सुल्तान बना दिया, शहंशाह बना दिया, बादशाह बना दिया। अब शुबह न करना कि करबले में सरदारी के लिए गए थे, सुल्तानी के लिए, वो तो नाना ने दे ही दिया था, वो तो नाना ने दे ही दिया था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुगलारा मुहम्मद व अला मुगलारा मुहम्मद तमाम हिब्बो तरबियन तो सल्ली अला। और मैं ये बात सोचता हूँ कि हदीस के पास भी है कि अल हसन और हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना जन्नतियों के सरदार हैं। ये नहीं कि होंगे, अब तहकीक कीजिए कि जब रसूल ने ये बात कही है तो हजरत हुसैन की उम्र क्या रही होगी। इसलिए कि सरकार जब पर्दा फरमाते हैं तो बड़े साहबजादे की उम्र 5 साल, अब हजरत हुसैन उनसे छोटे। अब ये मैं नहीं कह सकता जब ये कलाम कहा होगा तब कह रहे होंगे, इसकी तफसील नहीं है कि वो 2 साल के थे कि 3 साल के थे, ये नहीं बता सकता मैं। मगर बेहरा 5 साल से ज्यादा नहीं थे और उसी वक्त रसूल ने सनद दे दी सरदारी की कि ये सरदार हो चुके। अब इनको सरदार बनाने के लिए वोटिंग की जरूरत नहीं है, इनकी इमामत को मनवाने के लिए और किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं, ये सरदार हो चुके। तो मैं सोचने लगा जब छोटी छोटी हथेलियां थी, जब भी सरदारी मिल गई, जब हथेलियां बड़ी हुई होंगी, जब कदम जरा ऊंचा हुआ होगा तो सरदारी का दायरा भी चलता बची हुआ होगा। जरा साहब क्या करो, और उसके बाद क्या जन्नती जवानों का सरदार। बड़ी अच्छी तावील मुझे लगी है तौजी बाद आलिमों की, जन्नती जवानों के सरदार। मालूम ये हुआ कि जन्नती जवानों को पहचानना है तो यही पहचान लो कि हुसैन को अपना सरदार कौन मानता है, हुसैन को अपना सरदार कौन मानता है। जो माने समझ लो वही जन्नती है, और ना माने तो समझ लो वो अपना फैसला यही कर रहा है। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه। और उसके बाद जरा सा देखो किताब के साथ कैसे कर दिया,
मैं एक बात सोच रहा था, कभी कभी मैं सोचता हूँ कि सहाबा को तो सितारा बना दिया और अहले बैत को कश्ती, और मकसद दोनों का हिदायत थी, तो उलट मामला उलट दिया जाता तो क्या हर्ज था। क्या मतलब? अहले बैत को सितारा कह दिया जाता, सहाबा को कश्ती कह दिया जाता। बात वही थी, बात तो वही थी, मगर सहाबा को सितारा और अहले बैत को कश्ती। कुर्बान जाओ नबी के इशार के ऊपर, कुर्बान जाओ नबी की रहमत और मेहरबानी पर। दोनों का तनासुब भी दिखा दिया, ये कश्ती वो सितारा। आए लोगों, साहिल पे खड़े रहकर सिर्फ सितारों को देखते रहोगे, मंजिल नहीं मिलेगी। साहिल पे खड़े होकर सिर्फ सितारों को देखते रहोगे, मंजिल नहीं मिलेगी, कश्ती पे बैठना पड़ेगा। और एक कश्ती के बैठने वालों, अगर सितारों को न देखोगे तो रास्ता गुम कर दोगे। बैठो यहां, नजर हो वहां, दामन इनका हो चेहरा उनका हो, आप ख्याल करते चले जा। मगर फिर भी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई। सवाल अपनी जगह पर, ये उलट की बात हो सकती कि सहाबा कश्ती अहले बैत सितारा, बैठो यहां देखो उन्हें। मगर सरकार ने ऐसा नहीं किया कि आए मेरे सहाबा, आए अहले सफा अहले वफा, तुम्हारी सफा और वफा के इम्तिहान हो चुके, तुम्हारी वफादारी बेदाग हो चुकी। तुमने हमारे लिए सब कुछ लुटा दिया, तुम्हारी मोहब्बत सच्ची, तुम्हारा इश्क सादिक, तो अब हम तुम इस मोहब्बत और इश्क के नतीजे में इतनी बुलंदी दे दे कि फिर तुम्हें इम्तिहान से गुजरना ना पड़े, कोई तुम पर थूके तो वो थूक उसी के चेहरे पर आए। इतनी बुलंदी दे दे। मगर सुनो, फिर सवाल ये है, जब बुलंदी ये हो जाएंगे तो तलातुम के मौज में कौन रहेगा, समंदर में हचकोले कौन खाएगा, दुनिया के मसाइब कौन उठाएगा। का इसके लिए मेरे अहले बैत है, मैं इस कश्ती को डालूंगा, तूफान करबला इस पर गुजरेगा, मुसीबतें इस पर गुजरेंगी, फाका ये करेगा, भूखा ये रहेगा। ए मेरे दोस्तों, तुमने तो वफादारी की मिसाल कायम कर दी, अब जो काम लेना अपने घर वालों से लेना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद वा आलि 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 सय्यिदना मुहम्मद। एक बात और इस सिलसिले में कह दूं, देखो सहाबा जो है, सहाबा उनका वो आगे नहीं बढ़ते, सहाबी का बेटा सहाबी नहीं बनता, तो उसको कश्ती को दरिया में कैसे डाला जाता। सहाबी तो चले गए, सहाबी का बेटा सहाबी नहीं, लिहाजा कश्ती ऐसी बनानी चाहिए जो कयामत तक चले, कश्ती ऐसी बनानी चाहिए जो कयामत तक चले, और कयामत तक इमाम महदी तक आने वाले सब अहले बैत हैं। आज कोई सहाबी नहीं मिलेगा, मगर अहले बैत से जमाना खाली नहीं। अहले बैत हमेशा कुरान के साथ रहेंगे। हुजूर ने कहा, सहाबा को अगर कुरान के साथ कर दिया जाता, सहाबा की इतनी ही ड्यूटी थी कि ताबईन की एक मुकद्दस जमात बना दे उनका फरीजा खत, मगर इनको तो अब साथ रहना, खुद भी साथ रहना है और अपनी औलाद को साथ रखने के काबिल बनाना है। ये सिलसिला चला, इसीलिए देखो अब ये अहले बैत का सिलसिला चला, ये इमामत के दरवाजे खुलते चले गए, और फिर उसके बाद ये सिलसिला कयामत तक रहेगा। तो ये कश्ती है, कहीं ये सैयदना उसे पाक कौन है, ये ख्वाजे अजमेरी कौन है, ये मखदूम समनानी कौन है, ये सैयद जलालुद्दीन बुखारी कौन है। ये वही अहले बैत हैं जिनके साथ कुरान को किया गया। मालूम ये हुआ कि अगर तुम्हें कुरान का इल्म हासिल करना है
तो देखना कि रसूल ने किसको साथ किया था। सुभानअल्लाह, इधर उधर वाले से ना सीखना। तुझे तो साथ ही नहीं किया, इसीलिए हम कहते हैं कि जिसके इल्म की सनद सैयदना अली मुर्तजा तक न पहुंचे उसका इल्म बातिल। अपने सीखने की सनद वहां तक पहुंचानी पड़ेगी ना, साहबे किराम तक पहुंचाओ या अहले बैत तक पहुंचाओ। तो अब अहले बैत का सिलसिला ये चलाओ। और सरकार ने कहा ये कहां तक साथ रहेंगे, हर बात में साथ रहेंगे, कयामत तक साथ रहेंगे, हर की जुदा नहीं होंगे। कुरान और अहले बैत को जुदा नहीं किया जा, बोलो क्या जुदा किया जा सका? कुरान का तहफ्फुज़, कुरानी अहकाम का तहफ्फुज़ अहले बैत करते रहे और अहले बैत के मुकाम को कुरान दिखाता रहा, जुदा नहीं हो सके। और जरूरत थी इस बात की दोनों जुदा ना हो। मैंने तो ये देखा कि न फजाइल में जुदा नजर आ रहे हैं न मसाइब में। क्या मतलब? तुम ना समझे कुरान पर जुल्म नहीं हुआ, जुल्म करने वालों ने कुरान पर जुल्म किया। मुशरिकीन के लिए जो आयतें आई उसको मोमिनीन पर फिट किया, ये जुल्म नहीं है तो और क्या है? कुरान के मफहूम को बदल देना ये जुल्म नहीं है कि और क्या है? कुरान की तालीमात के रुख को मोड़ देना ये जुल्म नहीं है तो और क्या है? तो कुरान पर जब जुल्म हुआ पहले बैत ने कहा ए कुरान आजुर्दा खातिर ना हो, ये तेरे ऊपर जुल्म करने वाले मेरे ऊपर भी जुल्म कर रहे हैं, जुल्म भी हम दोनों शरीक है। हमारे मर्तबे को गिराया जा रहा है, हमारे मनसब को गिराया जा रहा है, हमारी इमामत को आंखें दिखाई जा रही है, जुल्म नहीं है तो और क्या है? आप देखें तो जुल्म में भी साथी और फजीलत तो जो है ही है वो है ही है। कुरान की फजीलत अपनी जगह पर, अहले बैत की फजीलत अपनी जगह पर नहीं छोड़ा। और उसके बाद सुना हजरत हुसैन ने कुरान के विकार को बुलंद करने के लिए अपने घराने को लुटा दिया। ये हुसैन हुसैन नहीं है, ये हुसैन वही है जिनमें रसूल का लहू है, रसूल का खून है, अली की शुजात है, अली ये मुश्किल कुशा की अजीमत है। लेकर के मुसल्ला हो करके हजरत हुसैन मैदानी करबला में उस वक्त पहुंचे जबकि पूरी धरती में हुसैन से अफजल कोई था ही नहीं। जरा साहब ख्याल करते चले जा। और उसके बाद फिर क्या हुआ? कुरान का कोई हुक्म मिटने न पाया, कुरान का कोई आयत का तर्जुमा गलत होने नहीं पाया, तो कुरान सरबुलंद हो गया। अरे दोस्तों, एक मर्तबा तो हुसैन के भी सर को बुलंद किया गया था, नेजे पे बुलंद किया गया था, मुलंद किया गया था हुसैन के सर को। मुझे याद आ गया जनाब, एक मर्तबा कुरान भी नेजे पे बुलंद किया गया था। ये और बात है बुलंद करने वालों की नीयतें अलग रही होंगी, मगर बुलंद तो हुआ। उधर कुरान बुलंद हुआ, इधर सरे हुसैन बुलंद हुआ। इस बुलंद होने में भी दोनों शरीक रहे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व आला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरदा तो सल्ली अलैहि। कुरान जब बुलंद हुआ था तो मोमिनीन की दो जमातों में हकम की हैसियत से बुलंद हुआ था, हिदायत का नूर लेकर बुलंद हुआ था। और जब यजीदियों के हाथ में बुलंद हुआ तो काफिरों के लिए मीनार हिदायत बन गया, काफिरों के लिए मीनार हिदायत सरे हुसैन बन गया। आप ख्याल करते कभी नहीं साथ छूटा ना, तो जब कुरान को नहीं छोड़ा हुसैन ने तो कुरान ने भी आज तक नहीं छोड़ा है। हुसैन के खिलाफ कैसे कैसे प्रोपेगंडे हो रहे हैं, हुसैन की जिंदगी पर कैसे कैसे ताने दिए जा रहे हैं, मगर कुरान है कि वो उन्हें समझा रहा है कि अरे नादानो ला तकुल लिमन युक्तलो फी सबीलिल्लाह अमवात बल लहयाउ वलाकिन ला तशरून। ए हुसैन, तूने हमारे अहकाम को बाकी रखा तो हम तेरी जिंदगी का प्रचार करते रहेंगे, तेरी जिंदगी का ऐलान करते रहेंगे, तेरी जिंदगी के गुण गाते रहेंगे। आप ख्याल करते जाओ कैसा समझाया है सरकार ने और साथ दे दिया, अलग अलग सबको समझा दिया। और हजरत अली को खास तौर से इसलिए कि हजरत अली वो खुश नसीब इंसान है जिनके सुलब से नबी की औलाद निकल रही है। अली तेरा खून मेरा खून, ए अली तेरा खून मेरा खून। नबी के बाद सबसे बेहतरीन फैसला करने वाले अगर कोई थे तो अली। आप ख्याल करते चले जाओ ऐसा साथ किया है कुरान और कह दिया
कि ये दोनों कभी जुदा होने वाले नहीं है, और जब तक तुम इनको पकड़े रहोगे कभी गुमराह नहीं हो सकते। क्या समझे? जो गुमराह हुआ उसने पकड़ा नहीं, दलील है उसकी गुमराही, दलील है कि उसने पकड़ा नहीं। इसलिए कि रसूल कहते हैं जब तक पकड़े रहोगे गुमराह नहीं होगे। एक बात यहां और जिमनी तौर पर अर्ज कर दूं, वो ये कि हुजूर ने जो तारीफें की हैं, चाहे सहाबा की हो या अहले बैत की हो, ये मत समझो कि कोई करीबी ताल्लुक की बुनियाद पर कर रहा है। अहले बैत बेशक घर वाले थे, मगर सिर्फ खराबत की बुनियाद पर ये तारीफें नहीं हो रही हैं। नबी उस जौहर को देख रहे हैं जो इस्लाम का मुहाफिज है। वो समझ रहे हैं कि ये सिर्फ मेरे नवासे ही नहीं है, खुदा के दीन के सच्चे मुबल्लिग भी है, खुदा के दीन के सच्चे मुहाफिज भी है। इसीलिए जरूरत है कि कौम इन्हें पहचाने। बहुत ही अंदाज से पहचानवाया था सरकार ने, अय्युहन्नास हज़ा हुसैन फ़अरकू, ऐ लोगो ये हुसैन इन्हें पहचानो। मिंबर पे खुतबा दे रहे थे, हजरत हुसैन आए गोद में ले लिया, लेके खुतबा का मौजू ही बदल गया। खुतबा दे रहे थे बल्कि खुतबा का मौजू नहीं बदला, बल्कि हुसैन जुजवे खुतबा बना दिए गए। फ़अरकू फद वफद दिलू वंसुरू, अरे इन्हें पहचानो, इनकी फजीलत को समझो, इनकी मदद करो। क्या वो शीरख्वार की मदद की बात कर रहे थे? क्या किस मदद की जरूरत थी उस वक्त हुसैन को? वो तो नाना की आगोश में थे, किस मददगार के किसको बुलाया जा रहा नहीं। अरे तुम तो ये समझते हो कि बच्चा गोद में है, और रसूल ये समझाना चाहता है मेरी गोद में दीन है, इस दीन को पहचानो, इस दीन की अजमत जानो, और इस दीन को जब जरूरत हो तो इसकी मदद करो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैह। तो कराबत की वजह से बात नहीं कही जा रही है, ये उनके अंदर वो जौहर है, वो सलाहियत है। खुदा ने उन्हें दीन की हिफाजत के लिए पैदा फरमाया। और उसके बाद सरकार ने क्या कहा? मा इन तमस्सक तुम बेहमा, जब तक तुम कुरान और अहले बैत को पकड़े रहोगे मजबूती से, संगुल से छूटने ना पाए, गुमराह नहीं हो सकते। तो अब सोचना पड़ेगा ना, कुछ इस्लामी बातें भी अर्ज कर दो, सोचना पड़ेगा कि तमस्सुक का मतलब क्या है। देखो कहा कुरान और अहले बैत दोनों को पकड़ना है ना, तो कुरान के पकड़ने का जो मतलब वही अहले बैत के पकड़ने का भी मतलब होगा। लफ्ज एक माई तमस्सक तुम बेहमा, तो तमस्सुक का जो भी माना होगा दोनों जगह चस्पा होना चाहिए। तो कुरान के पकड़ने का क्या मतलब? कुरान के पकड़ने का क्या ये मतलब है कि उसकी जिल्दों की तारीफ करो, उसके औराक के लिए मनकबतें लिखो? क्या कुरान के तमस्सुक का यह मतलब है कि उसकी किताबत और आराइश और लिखावट की तारीफ करो, गुनगाओ? क्या कुरान का यह मतलब है खड़े होकर सिर्फ जियारत करते रहो? क्या सिर्फ जियारत करने का नाम तमस्सुक है? क्या सिर्फ औराक की तारीफ करने का नाम तमस्सुक है? क्या जिल्दों की तारीफ करने का नाम तमस्सुक है? अरे दोस्तों, ये जो कुछ तुम कर रहे हो ये तमस्सुक नहीं है। अगर औराक की तारीफ करने का नाम तमस्सुक है, अगर जिल्दों की तारीफ करने का नाम तमस्सुक है, अगर उसकी लिखावट किताबत की तारीफ करने का नाम तमस्सुक है, तो ये तो हर कलमा पढ़ने वाला करता, हर कलमा पढ़ने वाला करता। तो जब हर कलमा पढ़ने वाला करता है तो ये 73 फिरके कैसे हो गए? ستفترق امتي 73 فرقة كلهم في النار الا واحدة। अगर तारीफ करने का नाम तमस्सुक होता तो सब तारीफ कुरान की करते हैं। है कोई जो कुरान की तारीफ ना करता हो? है कोई कलमा पढ़ने वाला जो कुरान को फसीह बलीग ना बताता हो?
है कोई कलमा पढ़ने वाला जो कुरान की बलागत और फसाहत का कायल ना हो? मगर मुझे बताओ, अगर यही तमस्सुक है तो फिर 73 फिरके कैसे? मैं सब्र कर जाता अगर ये नतीजा निकलता कि 73 फिरके सब जन्नती हैं। मगर जब ये कह दिया गया कुल्लहुम फिन्नार इल्ला वाहिदा, 72 जहन्नमी हैं जन्नती, मैं सोचने लगा जहन्नमी क्यों? पता चला गुमराह। और गुमराह क्यों? तमस्सुक नहीं था। गुमराह क्यों? तमस्सुक नहीं था। लंबे लंबे कसीदे लिखे, तमस्सुक नहीं था। अच्छी अच्छी मनकबते कहीं, तमस्सुक नहीं था। तो कुरान से तमस्सुक का मतलब ये हुआ कि रसूल की हिदायत के मुताबिक कुरान की तालीमात को पढ़ो, समझो, मानो, अमल करो। ये है तमस्सुक। सिर्फ कसीदा खानी से तमस्सुक नहीं होता। तो सुनो, ऐसे ही अहले बैत से तमस्सुक का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मनकबत लिख कर खामोश हो जाओ, सिर्फ फाइल बयान करके खामोश हो जाओ, सिर्फ महामिद बयान करके खामोश हो जाओ। अरे सोनो, हुसैन की सरदारी का जिक्र करने वालों, सरदारी के जिक्र में खूबी नहीं है, गुलाम बनने में खूबी है, इताअत करने में खूबी है। हुसैन के जमाल और कमाल, अली मुर्तजा की मुश्किल कुशाई का जिक्र करने वालों, अली के हुनर को बयान करने वालों, जरूर बयान करो, इसलिए कि जिक्रो अली ने इबादत, अली का जिक्र भी इबादत है। मगर ये बयान करने वालों, बयान करकर ठहर मत जाओ, जो कुछ बयान करो तो उनकी पैरवी भी करो, उनकी हिदायत भी करो, उनके दामन को ऐसा पकड़ लो कि तुम्हें देखा ही ना जा सके, देखे तो कोई अली के दामन ही में देखे, अलग से तुम्हें देखा ही ना जा सके। सरा साहब ख्याल करें इस चीज को अच्छी तरह। बात देखो, हमारे यहाँ दो नारे और भी लगाए जाते हैं, दो नारे लगाए जाते हैं, बहुत बहुत लगाए जाते हैं। एक बुजुर्ग का साथ हो गया, वो भी कादरी बुजुर्ग, हजरत अल्लामा सैयद मकबूल अहमद काश्मीरी रहमतुल्लाह ताला ने, तकरीबन 80-85 साल की उम्र थी, मुझे भी शरफ ज़ियारत उनके हासिल, कभी कभी उन पर जज्ब की कैफियतें रहती थी। तो वहाँ एक नारा लगाते हैं, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे। तो हजरत को एक कॉन्फ्रेंस, एक जलसे में ले जा रहे थे, तो नारा लगाया चाहने वालों ने, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, वो भी खानवादे गौस सैयद माप के चश्म चराग, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। बर्जस्ताओं कहते हैं ये सब झूठे हैं, ये सब झूठे हैं, छोड़ के कहते हैं नहीं छोड़ेंगे। छोड़ चुके हो, कहते हैं नहीं छोड़ेंगे। और कर क्या तेरा चेहरा वैसे ही है जो गौस के दामन के पकड़ने वालों का चेहरा होना चाहिए? क्या तेरा अमल वैसा ही है जो गौस के दामन के पकड़ने वालों का अमल होना चाहिए? नारे से मुतमईन होता है, अमल कर, अमल कर। जी मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में है अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। वाकरो दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।